Hello, welcome back to my YouTube channel. This is Pooja and I hope you guys are doing good. I don't know why I have a cup of chai with me at 1 in the afternoon, but today I was just craving some and I'm also craving cooking so badly. I thought I'll just make a cup of chai for me and enjoy it as I talk to you guys today. It's a bright sunny day in India, and also because I've had the chance to spend so much time at my childhood home, it's just adding up to all the reflections and thinking that I've been doing about my life and how far I have come from my older habits. And lately I feel that things have started getting so much better in terms of just my mental health, something that I have worked hard for years. I feel happy and I feel in my element again. And as a matter of fact, that also sort of brings me back to my older memories of having been raised in this house and memories with my dad, with my mom, with my siblings. As my life keep changing every single day, I also find myself connecting the dots of what made me me today, right? Add to that, there were so many beautiful messages on my Instagram just the other day. If you don't follow me on Instagram, I'm gonna link it somewhere here and also in the description box. You can come pay a visit and see if you like it. I talk about motivation and my life and books and just in general things about a growth mindset there. So if you would like to check that out, I'm gonna link it in the description box. Anyhow, as I was saying, I got such lovely messages, also, you know, just appreciating how I'm putting myself out there just for the benefit of a larger audience. And also, there were so many questions around just talking about my journey so far and what were the things that helped me recover and helped me became me again. This has been a work in progress for so long. Just a single video cannot do justice to my whole life. So I thought about it. I thought about breaking this down into pieces. So this is going to be a series which I named A Road to Recovery. I will talk about different parts of my life. I'm bound to overshare some things. Pardon if that is too triggering for you guys. But this is sort of my story and I feel I'm only putting this out there just to make even if I can make a single person motivated towards having a positive outlook in life and help them overcome the difficulties and the demons that just surround our beings all the time, then I would feel like my work here is done really well. So that's going to be the intent of these videos. Today I am just going to talk about my early childhood and my school years and how I was a person growing up. I understand this could be a very overwhelming topic for me or maybe some of the folks who are going to listen to me, but I also want this to be in a kind of a heart-to-heart conversation. So pardon the non-Hindi speakers. I'm going to speak some of this context in Hindi, but having said that, I hope you still like the video and hope you still like listening to my story. So, इस कहानी की शुरुआत कहाँ से होती है? जैसे किसी भी कहानी की शुरुआत होती है, you get born. तो I was born in a middle class family. I would say उस time पे हम लोग lower middle class में ही आते थे. It was only my dad who was earning and मैं सबसे बड़ी बहन हूँ. मेरे दो भाई बहन हैं और हम लोगों का छोटा सा घर है. ठीक है, अब तो थोड़ा बड़ा हो गया है क्योंकि हम सब लोग कमाने लगे हैं और हम लोगों ने मेहनत करी कि हम अपना घर बनाएं. पर उस टाइम पर जब मैं सबसे बड़ी हूँ तो पता ही है इंडियन हाउस होल्ड में कैसा होता है कि जो सबसे बड़ा होता है उस पर बहुत प्रेशर रहता है. तो ऐसा ही मेरे साथ भी था और अभी मैं आगे बताऊंगी. पर वो एक जो
एल्डर चाइल्ड सिंड्रोम होता है ना, गोल्डन चाइल्ड सिंड्रोम, वो कभी भी जाता नहीं है आपकी लाइफ से. मैंने बहुत कोशिश करी, मैं बहुत वर्क भी करती हूँ अपने ऊपर और सोचती हूँ मैं क्यों कर रही हूँ, कुछ भी कर रही हूँ, तो वो पूरी तरीके से कभी नहीं जा पाएगा, ये मैंने एक्सेप्ट कर लिया. बट कहानी पे वापस आते हैं. तो मैं आई वॉज बॉर्न इन 94, तो 90s किड आई एम, ठीक है. तो अब हमेशा से ही बचपन में तो पढ़ाई करते थे, जैसे तैसे करते थे, बट एक पॉइंट आया कि माय डैड ही रिकॉग्नाइज्ड कि मैं बहुत अच्छी हूँ पढ़ाई में. तो वो मेरे को बहुत मोटिवेट करते थे, ठीक है. मोटिवेट कैसे, कि नहीं तुम तो फर्स्ट आ सकते हो, तुम इतने अच्छे हो पढ़ाई में. और मुझे एक बात बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट मेरी जर्नी में या फिर मेरी लाइफ में रही है कि हम लोग बहुत कॉन्जर्वेटिव फैमिली से आते हैं. मैं एक मिडिल क्लास फैमिली, टीयर टू सिटी ऑफ नदर्न इंडिया में पैदा हुई हूँ, तो यहाँ पे इतना कोई बिग सिटी कल्चर तो है नहीं. बट उसमें भी कंजर्वेटिव फैमिली होने के बाद भी माई डैड वॉज ऑलवेज पर्टिकुलर कि एजुकेशन बहुत इम्पॉर्टेंट है. मेरी दोनों लड़की के लिए तो बहुत इम्पॉर्टेंट है, मेरे लड़के के लिए तो है ही. तो उन्होंने कभी भी उस चीज़ में कमी नहीं रखी. और हमारे पास लाइक साधन और पैसे भी नहीं होते थे, बट उसके बाद भी जो भी एजुकेशन में जितना भी लगना था वो मेरे पापा ने मेक श्योर किया कि उसमें कुछ भी कमी नहीं होनी चाहिए. और वो बहुत स्ट्रेस भी रहते थे इन सब चीज़ों को लेके. पर अभी जहाँ पे हम हैं, हम सब तीनों भाई बहन, और हम सब इतना ठीक ठाक जॉब कर ले रहे हैं और अच्छी एजुकेशन हुई है हमारी, तो इस सब का श्रेय पापा को ही जाता है और मेरी मम्मी को भी जाता है. उन्होंने, मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगी, बट उन्होंने भी जॉब दिया, स्टार्ट करा. और क्योंकि एक इनकम से तो काम नहीं चलता है, तो मेरा हाउस होल्ड इज़ डबल इनकम हाउस होल्ड बना. तो फिर हम लोगों को थोड़ा सा आराम आया, बट सारा काम, बहुत सारा काम मम्मी को करना रहता था, पापा को करना रहता था, हम लोग पढ़ते थे. तो ऐसा ही बचपन पूरा गुजरा. और बहुत स्ट्रेस भी था और बहुत प्रेशर था उस हिसाब से कि तुम्हारे पेरेंट्स इतना मेहनत कर रहे हैं तो तुमको भी परफॉर्म करना चाहिए. अच्छा, ठीक है, उस चीज़ को आप पॉजिटिवली भी ले सकते हो, बट एक पॉइंट आया कि मैंने उसको बहुत नेगेटिवली भी लिया. और वो पॉइंट कब आया, वो पॉइंट आया 10th के बाद, जब मैं अपने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स दे रही थी. तो जब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स दे रहे होते हो तो बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है कि अच्छे मार्क्स लाने हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तीनों में अच्छे होना है. मेरी फिजिक्स तो बहुत ही ख़राब थी, ठीक है, मेरी केमिस्ट्री बहुत अच्छी थी. बट उस पॉइंट तक, एक तो 10th तक मैं बहुत ज़्यादा प्रेशर तो था ही, मैं बहुत ज़्यादा पढ़ाई करती थी, कुछ ज़्यादा ही पढ़ाई करती थी, इतना पढ़ाई नहीं करनी चाहिए. और मेरे बहुत दूसरे शौक थे जैसे खेलना वगैरह, बट उस पॉइंट पर आते आते वो थोड़ा कम हो गया, क्योंकि मुझे ना थोड़ा ऑब्सेशन सा हो गया कि पढ़ाई करनी है और मार्क्स हैं. और मैं काफ़ी स्टार स्टूडेंट भी थी, मैं अपने स्कूल में टॉप करती थी. तो फिर ये रहता था कि जितना ज़्यादा वो कर रहे हो तो आप उस प्रेशर में भी हो, लाइमलाइट में आ रहे हो, सब लोग आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं. वो चला तो वो तो बच्चे को तो समझ नहीं आता है कि ये सिर्फ एक प्राइस है, इसके पीछे अपने दिमाग नहीं ख़राब करना है. और आप जब यंग होते हो तो आप आइडियलिस्टिक भी होते हो थोड़ा सा, आपको लगता है कि आप हार्डवर्क करोगे तो आपको मिल जाएगा, 0 = 0, 1 = 1, ऐसा ज़िंदगी में नहीं होता है. तो फिर मैंने की मेहनत करी, ठीक है, 11th, 12th, 10th तक थोड़ा बर्नआउट होना स्टार्ट हो गया था, बट फिर भी आई वुड से कि कुछ कुछ एक्टिविटीज़ आई वॉज अ पार्ट ऑफ, थोड़ा डिबेट, थोड़ा एक्सटेम्प्री, मेरे फ्रेंड्स थे, माय बेस्ट फ्रेंड वॉज देयर, तो हम लोग मस्ती करते थे थोड़ा लाइफ में, जो यंग लोग करते हैं, टीनेजर्स करते हैं, अर्ली टीनेजर्स, वो सब करा, ठीक है. बट 11th, 12th में आए तो मेरा बोर्ड भी चेंज हुआ. मैं पहले ICSE में थी, फिर आई शिफ्टेड टू CBSE. स्कूल वॉज ओके, बट ऐसे स्कूल के बाद आई हैड टू गो टू कोचिंग एंड देन 6 days कोचिंग, सैटरडे संडे भी कोचिंग है, टेस्ट है, मार्क्स आ रहे हैं. इट केम टू अ पॉइंट व्हेन आई रिमेंबर आई लॉस्ट स्लीप, आई स्टॉप स्लीपिंग ऑल टुगेदर, एंड दिस हैपेंड इन 11th. आई रिमेंबर कि आई टू स्लीप विद माई बुक्स ऑन माई साइड एंड मैं पढ़ते पढ़ते सो जाती थी. अब उस दिमाग में ना इतनी पढ़ाई तो होती नहीं है, बट फिर भी मैं ट्राई करती थी
कि नहीं यार मैं एक भी टाइम नहीं वेस्ट होना चाहिए, मुझे पढ़ना चाहिए, और ऐसे मैं सो जाती थी. एंड आई रिमेंबर दैट माई डैड यूज टू वेक अप एट 3 और वो देखते थे और फिर वो लाइट बंद करके चले जाते थे और फिर से मैं उठ जाती थी एकदम से कि अरे अरे मुझे तो ये पढ़ना था, और फिर मैं फिर से लाइट जला देती थी और फिर पापा आते थे और फिर पापा लाइट बंद करके चले जाते थे. तो ये इतना बुरा हाल था. ठीक है, अब हाल था तो था, ठीक है. अब 12th में थोड़ा बेटर किया एक पॉइंट पे, जब होता है ना कि एक लेवल आ जाता है कि अब याद नहीं हो रहा, वो पॉइंट भी आया और फिर मैंने थोड़ा लाइक लिया, बट पढ़ाई कंटिन्यूस थी. फिर 12th में मेरा जेई अच्छा नहीं गया, फिर भी मेरी थोड़ा डांट पड़ी और फिर लगा कि अब क्या होगा, तो थोड़ा सा और दिमाग लगाया, तब थोड़ा लाइट लिया, स्ट्रेस कम किया और बस फोकस किया कि नहीं यार इस एग्ज़ाम पे फोकस करते हैं जैसा तैसा. तो मेरा अच्छा एग्ज़ाम चला गया, मेरे AIEEE में ठीक ठाक रैंक आई, आई गॉट इनटू अ वेरी गुड कॉलेज बिकॉज ऑफ दैट. बट अभी ये आपको इतना समझ आ जाएगा इस पूरी कहानी से, और मैंने बहुत जल्दी बता दी ये कहानी. मैं सोच रही थी ये कहानी में ना बहुत टाइम लगेगा मेरे को बताने में, और आज आई वुड कीप दिस कि आज मैं सिर्फ अपने चाइल्डहुड और अपने 10th तक के सफ़र का थोड़ा बात करती हूँ. अगले वीडियो में आई वुड टॉक अबाउट कॉलेज लाइफ में क्या हुआ, कैसे हुआ, ठीक है. बट हाँ, ये सब चला था और पेरेंट्स वर वेरी सपोर्टिव, बट एज अ किड तुमको थोड़ा लगता ही है कि यार किसी और के पेरेंट्स तो देख उनको अलाउ करते हैं ये करने का, हमको तो अलाउ नहीं कर रहे, क्यों नहीं कर रहे. और थोड़ा बहुत कंजर्वेटिव होती है सोसाइटी लड़कियों को लेके, तो एक दो चीज़ें ऐसे रहती थी. ठीक है, मेरे पेरेंट्स भी स्ट्रेस रहते थे, मम्मी को अलग काम करना है, अपना वर्क का भी देखना है और घर का भी देखना है. पापा भी बहुत हेल्प करते थे और अभी तक हमेशा से हेल्प करते थे. और फिर उनको ये भी टेंशन कि बच्चे सही से पढ़ ले, और फिर बच्चे ऐसे भी होता है कि परेशान भी करते हैं. हम 3 लोग हैं तो हम लोग काफ़ी परेशान करते थे, सबके डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज, सबके डिफरेंट ओपिनियंस, तो क्लैशेस होते हैं, तो वो था. बट उस टाइम पे मुझे ऐसा भी लगा, क्योंकि मैं एक तो इंडिया में आप रहते हो, लड़की हो, तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मेरा उस समय स्कूल में अच्छा था, बट वैसे पर्सनल लाइफ में बहुत ज़्यादा ऐसा फील होने लगता था कि जो आप बोलना चाहते हो आपको बोलने नहीं दिया जाता, हमेशा ज़्यादा नहीं बोलने दिया जाता, और जैसे बोलते हैं कि तुम ज़्यादा मत बोला करो, तो वो एक नेगेटिव चीज़ दिमाग में डाल देते हैं कि ज़्यादा मत बोलो. ठीक है, अच्छे अच्छी जो लड़के होते हैं वो ज़्यादा नहीं बोलती, या फिर ज़्यादा बोलना ही नहीं चाहिए, लड़का लड़की की बात भी छोड़ दो चलो. ठीक है, कैसे आप प्रेजेंट कर रहे हो, कैसे रह रहे हो, कैसे बैठ रहे हो, कैसे खा रहे हो, ये सब चीज़ें का ध्यान रखा करो. ठीक है, आई वुड अंडरस्टैंड कि एक छोटे से शहर में सेफ्टी के वाइज इट्स लाइक इट मेक सेंस टू मी नाउ दैट इतना रात को तो नहीं बाहर रहना चाहिए, वापस आ जाओ टाइम से घर पे. उसमें भी फ्रीडम यार था, ऐसा नहीं है कि नहीं था, तब लगता था कि फ्रीडम नहीं है, बट मुझे लगता है कि वो डिसीजन ठीक था. और हम लोग पढ़ाई भी ठीक ठाक करते थे, तो पढ़ाई करनी चाहिए. मैं ये नहीं कह रही कि बिल्कुल पढ़ाई नहीं करनी चाहिए, मुझे तो लगता है कि मेरा ओवर एम्बिशियस एटीट्यूड वहीं से आया, और बिकॉज मेरे डैड और मेरे मॉम ने मेरे अंदर इतनी ज़्यादा सेल्फ वर्थ ऐसे डाली ठूस ठूस के कि नहीं भाई तुम तो बहुत अच्छे बच्चे हो. बाद में बोलते थे कि हाँ ठीक है तुम लोग ये ढंग से नहीं करते हो ये वो, बट पढ़ाई और एकेडमिक्स और अचीवमेंट्स और लॉरेल्स इन सब के मामले में बहुत ज़्यादा मोटिवेटिंग थे. और आई फील कि बीच में चाहे ज़िंदगी में वो चला गया हो, बट वो जो फाउंडेशन तब रखी जाती है वो बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, और उसी के वजह से हम लोग थोड़े कॉन्फिडेंट एकदम निकले, इवन दो मतलब इतना माहौल नहीं है हमारे और अराउंड. एक तो ये बात हो गई, दूसरी बात थी रीडिंग वाली बात. ठीक है, तो अब मेरे घर में कोई भी इतना रीडिंग नहीं करता है, बट जैसे मेरे पापा हैं, तो पापा थे तो वो न्यूज़पेपर पढ़ते थे, बहुत ज़्यादा न्यूज़पेपर पढ़ते थे. और फिर सुबह सुबह मेरे मम्मी पापा का एक रूटीन होता था कि वो 6 से 7 चाय पियेंगे और अपना न्यूज़पेपर पढ़ेंगे. तो जब मैं छोटी थी तो मैं उनके पास बैठती थी, और मतलब बच्चों को होता है अपने पेरेंट्स के पास बैठे रहो, तो वो मेरे को हमें परेशान करती थी कि मेरे को अटेंशन दो, तो वो ऐसे मेरे को एक दो पेपर दे देते थे और फिर बोलते थे कि चलो ठीक है तुम पढ़ लो.
और फिर ऐसे में पढ़ना स्टार्ट करा, ठीक है, थोड़ा थोड़ा पढ़ना स्टार्ट किया तो अच्छा लगता था। फिर उस पॉइंट पे आया कि मैं मतलब बुक्स भी बहुत ज़्यादा पढ़ने लगी, अपनी कोर्स की जो इंग्लिश की बुक्स होती थी, हिंदी की बुक्स होती थी, वो सॉरी इंग्लिश की बुक्स होती थी, हिंदी की बुक्स होती थी, वो कोर्स शुरू होने से पहले ही ख़त्म कर देती थी। तो ऐसा होता था कि कुछ कुछ बुक्स हम लोग सेकेंड हैंड लेते थे, सेकेंड हैंड माने कि कोई पड़ोस में कोई है जो हमसे बड़े हैं, वो अब उनका उनको उन बुक्स की नीड नहीं है तो दे विल पास इट ऑन, तो ऐसे ऐसे भी हम बुक्स लेते थे। तो फिर बुक्स महंगी होती थी तो फिर अब बुक्स वो लेके तो मुझे मिल जाती थी तो मैं बहुत खुश होती थी कि अब तो मैं पढ़ लूँगी। तो ऐसे मैंने तो जूलियस सीजर 3 बार पहले ही पढ़ दी, जब से मतलब कोर्स स्टार्ट भी नहीं हुआ और गर्मी की छुट्टी में मुझे वो बुक मिली और मैंने 3 बार उसको पढ़ भी लिया। बहुत ज़्यादा समझ नहीं आई, समझ मतलब बच्चा कितना समझ लेगा 12th में, हमारे बाद में जो भी एकेडमिक्स के पर्पस से टीचर ने समझाया वो थोड़ा डिफरेंट निकला, बट फिर वो जो फन था ना, मेरे पास उस टाइम बुक्स भी नहीं होती थी, अभी देखो कितनी सारी बुक्स है, ये सारी बुक्स है, ठीक है, उस टाइम पे एक भी बुक नहीं होती थी और एक दो बुक्स है ऐसे कोई दे देता था, बट ऐसा हमारे पास कोई बजट नहीं था कि भाई ये लो आपके लिए बुक्स है, आप कोर्स की बुक पढ़ लो वही बहुत बड़ी बात है, दूसरी चीज़ की ज़्यादा बुक्स भी मत पढ़ो, अपनी पढ़ाई करो, ठीक है, ये भी स्टेज आता था, ठीक है, बट इतना कोई स्ट्रिंजेंट नहीं था, वो था कि अपना कर लो, ठीक है, जब मतलब जो तुमको सही लग रहा है करो बट पढ़ाई ठीक से रखनी। ये हुआ। और तीसरा एक बहुत इम्पॉर्टेंट और एक पॉइंट था, इस पॉइंट पे मैं एक रिलेशनशिप में भी थी और वो अर्ली रिलेशनशिप था, मतलब अब तो बहुत पुरानी बात हो गई, बट वो रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा टॉक्सिक था और टॉक्सिक ऐसे था कि हर चीज़ मतलब पोजेसिवनेस के रैपर में बांध के बोल दो कि कंट्रोल करना था, बहुत ज़्यादा कंट्रोल और बहुत ज़्यादा मैनिपुलेशन, और वो चीज़ें ना आपकी लाइफ में ना बहुत बुरा इफेक्ट डालती है, जो कि आगे मेरे साथ हुआ ही, तो वो हो रहा था वो सब चीज़ें। मेरे को बातें भी बोलते हैं लोग, मतलब कोई कुछ ऐसे बोल देता है ना, तो वो भी बुरा लगता है, बच्चों को, बच्चे लाइक किड्स आर वेरी इंप्रेशनेबल, तो जो भी छोटी छोटी बातें भी उनको लग जाती है, और उस टाइम पे कोई भी तुम्हें बोले, मान लो तुम्हारा पार्टनर ही बोल दे कुछ ऐसी बात जो उनको नहीं बोलनी चाहिए, तुम उनको ट्रस्ट करते हो बहुत सारी चीज़ों से और फिर वो तुम्हारा ट्रस्ट ब्रेक कर दे और उसके ऊपर तुम्हें 2 बातें सुनाकर और चले जाए तो ऐसे लगता है कि यार ये क्या हो गया मेरे साथ। तो ऐसा हुआ, ठीक है, अब क्या हो गया मेरे साथ में, 2 चीज़ें होती है, या तो आप भूल जाओ और सोचो कि यार ठीक है आदमी ही खराब था, और दूसरा होता है कि यार मेरे में कुछ गड़बड़ है इसीलिए मेरे साथ ऐसा हुआ। ये जो मेरे में कुछ गड़बड़ है इसीलिए मेरे साथ ऐसा हुआ, एक बहुत लंबी थीम चली मेरे लाइफ में, जो कि मैंने छोड़ी भी नहीं, मैं छोड़ भी नहीं रही थी, और ऐसा हो सकता है कि बचपन से बताया गया हो कि ये तुम्हारी गलती है कि ये तुम्हारे साथ हुआ, ठीक है, मुझे नहीं लगता ऐसे एक्सप्लिसिटली बताया गया था, बट डिफरेंट, पता नहीं डिफरेंट चीज़ें कैसे हो जाती है, बट मेरा बहुत टाइम तक ऐसा रहा था, तो उस टाइम पे भी मेरे को लगा कि मेरी गलती है इसीलिए मेरे साथ ऐसा हुआ, ठीक है। तो ये 11th 12th तक चैप्टर चला और ये पूरी मेरी लाइफ रही। थोड़ी सी मतलब एंजाइटी यहीं से स्टार्ट हो गई थी, जैसे मैंने बताया मुझे थोड़ा इंसोमेनिया हो गया था, और यहाँ से मेरे को इस पूरे दौरान ऐसा लगता था कि अगर आप अचीव नहीं करोगे लाइफ में तो आपकी सेल्फ वर्थ नहीं है, ठीक है, क्योंकि मैंने बहुत सारी चीज़ें अचीव कर चुकी थी तब तक, और फेलियर क्या होता है ये मुझे पता भी नहीं था, थोड़ा बहुत पता था बट फेलियर को डाइजेस्ट कैसे करते हैं और फेलियर से ऊपर कैसे उठते हैं, और फेलियर पार्ट ऑफ लाइफ ही है, और सिर्फ मार्क्स लाना, सिर्फ एक एग्ज़ाम क्लियर कर लेना अच्छी बात है, आपकी लाइफ अच्छी हो जाती है इन चीज़ों से, पर इस सब के पीछे ना आपके हाथ में कितना होता है ना, वो ये ध्यान रखना चाहिए कि कंट्रोल सिर्फ कुछ चीज़ों पर होता है और बहुत सारी चीज़ें इधर उधर हो सकती है, तो इसमें हमेशा तुम्हारी गलती नहीं है, तुम तो अपना मेहनत ही कर सकते हो, और अगर मेहनत नहीं भी कर पा रहे हो तो ठीक है, कोई बात नहीं, अपना दिमाग खराब मत करो, अपना कॉन्फिडेंस लूज मत करो, आज तो दुनिया में इतनी सारी चीज़ें हैं जो बच्चे सब कोई कर सकता है, और मैं आई ऑल्सो बिलीव, ऐसा हम बहुत बोलते हैं आजकल के तो बच्चे ये और वो, बट किड्स टुडे आर वेरी स्मार्ट,
इंटरनेट पे गलत चीजें भी है तो अच्छी चीजें भी है, सब कुछ इंटरनेट से सीख लेते हैं और उनको पता है उनके लिए क्या सही है और उनको पता है पैसे कैसे कमाने हैं, ये सब हमें उस टाइम में नहीं पता था। तो ठीक है, वही सही था और वो तो अच्छा भी हुआ आगे, ऐसे मैं नहीं बोलूंगी, पर उसमें जो एंजाइटी वाला पार्ट था, उसमें जो इतना कॉन्फिडेंस सेल्फ वर्थ वाला पार्ट था, वो नहीं होता तो बहुत अच्छा होता, वो नहीं होता तो मैं जिंदगी में थोड़ा जल्दी चीज़ों से आगे बढ़ जाती। इट वॉज मोर ऑफ लाइक कि कोई चीज़ क्लच कर रही है, वही आइडिया है तुम्हारे दिमाग में हमेशा से और वो आइडिया को तुम छोड़ नहीं पा रहे। ठीक है, फाइनली जो हुआ सो हुआ, आगे की स्टोरी कंटिन्यू करेंगे। आज के लिए आई होप ये बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हो गई होगी, बट आज के लिए आई होप दिस ब्रिंग्स यू समथिंग, ये कुछ लेके आया आपकी लाइफ में। मैं इस पूरी इस स्टोरी से ये लेती हूँ कि लाइफ में एंजाइटी की कोई ज़रूरत नहीं है और लाइफ में स्लीपलेस नाइट्स की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, और अगर आप बच्चे हो, आप यंग हो तो ठीक है, थोड़े से मज़े भी करने चाहिए, ऐसा नहीं है कि ज़िंदगी सिर्फ एक एग्ज़ाम है, और बट स्मार्ट भी होना चाहिए कि आप अपना टाइम वेस्ट मत करो, हर चीज़ बैलेंस में करो, हर चीज़ सही हो जाती है इवेंचुअली, ठीक है, इवेंचुअली नॉर्मलाइज हो जाती है, तो नथिंग इज़ द एंड ऑफ द वर्ल्ड। एंड लुकिंग बैक क्या रिग्रेट तो कुछ है नहीं, ठीक है, बट वही है कि थोड़ा स्पोर्ट्स में भी कर लेते, थोड़ा सा अपनी मिस्टेक्स उस टाइम पे फिगर आउट कर लेते, उस टाइम पे थोड़ा सा फेलियर दिखता तो जल्दी ऐसे आदत होती कि फेलियर से ऊपर उठना चाहिए। बस यही थोड़ी सी लर्निंग्स थी वहाँ से जो मैं शेयर कर रहा आज, जो मैं आज शेयर करना चाहती थी सबसे, और फिर आगे जाके कॉलेज में क्या हुआ ये हम नेक्स्ट वीडियो में शेयर करेंगे। Thank you so much for tuning today. I hope you guys like this video. If you really like this video, I would appreciate if you support me by liking it, by sharing the video, by subscribing to the channel. And I will see you guys next time. And let me know in the comments if you like my Hindi videos better or English videos better. I try to make videos in English as much as I can because having lived in different parts of India, I know not everyone is a Hindi native speaker. But I would try. This is my native language, so I would try having some videos in my native language as well. Just let me know what you guys think about these videos, and I will see you guys next time. Bye.